दोस्तों, आपने कभी ढोकला खाया है? अगर नहीं तो आज से ही खाना चालू कर दीजिए, क्योंकि ढोकला ही एक ऐसी डिश है जिसमें कैलोरी की मात्रा बहुत ही कम होती है, क्योंकि इसे स्टीम करके बनाया जाता है। अगर आप अपना वजन कम करना चाहते हैं तो आप इसका सेवन जरूर करें। आपको बहुत जल्दी रिजल्ट मिलेंगे। साथ ही साथ इसमें घुलनशील फाइबर पाए जाते हैं जो आपके पेट को साफ करने में आपकी मदद करते हैं। इस वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर करो और डेली हेल्थ टिप्स के लिए पेज को फॉलो